बेटा सुनो। जिसके बाद उसकी माँ अपने बेटे के आंख में पट्टी बंद कर चली जाती है और अपने बॉयफ्रेंड के साथ गलत काम करने की सोच रही होती है। अचानक से उसका पति आ जाता है, अपने बेटे से कहता, बेटा माँ किधर है बेटा? बोलता, अभी तो मम्मी यहीं थी। फिर आदमी अंदर जाता और बेटे को बाहर रहने को बोलता। अंदर जाकर अपनी बीवी को पकड़ लेता और उससे चिल्लाता। लड़की अपनी गलती की माफी मांगती है, पर लड़का कहता, मुझे देखकर इग्नोर मत करो। अगर तुम मेरे सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और कमेंट में नमः शिवाय जरूर लिखना और अपने 2 दोस्तों को शेयर जरूर करना। निकल जाओ मेरे घर से, मैं अपने बच्चे का ख्याल खुद रख लूंगा।